कुछ नहीं, ऐसे देख रहे हैं। ये 1020 टायर है, जेसीबी का लग रहा है। ये जेसीबी का टायर है, लेकिन ये अंदर में दिया हुआ रहता है, मजबूत रहता है वो रिंग के पास। देखिए हजार 20 टायर है, देख सकते हैं ट्रक का। बिजली विभाग का बंदा लोग जा रहा है। विभाग का गाड़ी ऐसे होता है, WB11D9912 93 गाड़ी नंबर। और ये 1020 टायर को कटिंग कर रहा है लोग। कटिंग करके पुराना टायर जो है फैक्ट्री में जाता है।